हे गाइस, स्वागत करता हूँ शानदार ब्लॉग के अंदर। और इस ब्लॉग के अंदर अभी घर से बाहर जाने वाले हैं, क्योंकि घर से बाहर हमारा जो डॉग है वो हमारे इंतजार जरूर करते हैं और कर रहा होगा। अभी 2 रोटी उसके लिए ले लिए हैं। गाइस, ये है हमारा डॉग, रोज सुबह सुबह आ जाता है खाने के लिए। देख भाई, इधर देख, इधर देख, थंबनेल नहीं लगे, इधर देख, इधर। और गाइस, इधर के लोग इसे मार देते हैं, लेकिन हम इसे खिया खिया के इतना बड़ा कर दिए। ये इतना छोटा था जब हमारे पास आया था तब। हेलो। तो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।